हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A78 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम फिक्स, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड्स प्राप्त नहीं होता, आपके फ़ोन में आपको साउंड सुनाई नहीं देता किसी भी चीज़ का, तो आप कैसे यह प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप साउंड मोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन शो करते, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड वाला ऑप्शन सिलेक्ट होगा तो आप रिंगिंग कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड वाला ऑप्शन सिलेक्ट होगा तो आपको साउंड सुनाई नहीं देगा। तो आप रिंगिंग कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का जब भी नोटिफिकेशन प्राप्त होगा तो आपको साउंड्स भी सुनाई देगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। यहाँ से आप रिंगटोन सेट कर दीजिएगा। वाइब्रेट ऑन रिंग की बात करें तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा। तो गाइस जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे तो आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होता है तो आपके फ़ोन में रिंगटोन के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करता है, तो आप इसे भी ऑन करके यूज़ कर सकते। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगी, सॉल्व हो जाएंगी। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।